अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं दिखाने जा रहा हूँ कि ओप्पो F7 ब्लैक की एलसीडी कैसे चेंज करते हैं। तो इस मोबाइल की एलसीडी ख़राब हो गई है, तो मैं आपको दिखाऊंगा कि एलसीडी को कैसे रिपेयर और चेंज किया जाता है। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको वीडियो की मुकम्मल तरह से समझ आ सके। अगर आप वीडियो स्किप करके देखेंगे तो आपको वीडियो की समझ नहीं लग सकेगी। तो वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि ये वीडियो आपके लिए मददगार साबित हो। और जो भी दोस्त मेरे चैनल पर नए आए हैं, उन दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी लेटस्ट आने वाली वीडियो आप दोस्तों तक पहुंच सके। मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो उन दोस्तों के लिए बड़ी मददगार साबित होगी जो भी दोस्त मोबाइल का काम सीखना चाहते हैं या जो लोग मोबाइल का काम कर रहे हैं या मोबाइल का काम सीखना चाहते हैं, उन दोस्तों के लिए ये वीडियो ज़रूर मददगार साबित होगी। लेकिन वीडियो की तभी आपको समझ लग सकेगी जब आप वीडियो पूरी देखेंगे। अगर आप वीडियो स्किप करके देखेंगे तो आपको वीडियो की समझ नहीं लग सकेगी। तो मेरी यही कोशिश है कि आप कुछ ना कुछ काम ज़रूर सीखें इससे, ताकि आपके लिए शायद इससे रोज़गार का ज़रिया बन सके। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो में आपको अगर किसी बात की समझ नहीं आती तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में नंबर दूंगा, आप उस नंबर पर राब्ता करके पूछ सकते हैं जिस बात की आपको समझ नहीं लगे।
इस वीडियो में मैंने पूरा मोबाइल खोलने का तरीका और एलसीडी चेंज करने का तरीका सब कुछ दिखाया है, और इस एलसीडी को कैसे चेक करना है तो हर चीज़ इसमें दिखाई गई है। तो प्लीज़ आप दोस्तों से यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा, वीडियो पूरी देखिएगा ताकि आपको वीडियो की ठीक तरह से समझ आ सके। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट में अपना इजहार राय ज़रूर किया करें ताकि मैं वीडियो में बेहतरी ला सकूं और नेक्स्ट ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी वीडियो आपके लिए ला सकूं। तो जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उन दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी लेटेस्ट आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तमाम देखने वाले दोस्तों का बहुत शुक्रिया।